दोस्तों एक बार सिटका नाम की जगह में काला धुआं आ रहा था और वो धुआं आ रहा था पहाड़ों से। लेकिन उन्हीं पहाड़ों के पास एक वोल्केनो भी था और वहाँ के लोगों ने सोचा कि ये धुआं उस वोल्केनो में से आ रहा है। बट उस वोल्केनो में से लगभग 9000 साल से कोई इरप्शन ही नहीं हुआ था। फिर इन्वेस्टिगेटर हेलीकॉप्टर से इन्वेस्टिगेट करने के लिए गए और उन्होंने देखा कि पहाड़ों पे कई सारे टायर जल रहे हैं जिनकी वजह से वो काला धुआं आ रहा था। फिर बाद में पता चला कि ये सब एक ओलिवर बिकलेर नाम के आदमी ने लोगों को प्रैंक करने के लिए किया था और ये प्रैंक करने की वो पिछले 4 साल से प्लानिंग कर रहा था। लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर फैक्ट वीडियोस।